मेरे प्यारे दोस्तों, कभी आपने सोचा अच्छी हमें छींक क्यों आती है? तो भाई लोग, बात एकदम सिंपल है। जब भी हमारे नाक में कोई डस्ट या स्मेल या एलर्जी जाती है तो हमारी बॉडी पैनिक हो जाती है और तभी अपना 2 छेद वाला नाक जोर से हवा बाहर फेंकता है और उसे ही हम छींक कहते हैं। अच्छी बात कुछ वैसे ही है जैसे हमारे घर में कोई अनवांटेड गेस्ट आए और हम उन्हें बाहर निकाल दे। और दोस्तों, अगर आपको इस रील के बाद किसी ने भी बोला छींक माने क्या, तो उसको बोलना बॉडी की ऑटोमेटिक क्लीनिंग सिस्टम। तो कमेंट में बताओ दोस्तों, आपको कितने बार छींक आती है? 1, 2 या 3 बार? और ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए मुझे लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।